Now next interesting C program regarding prime numbers. Previous cases में discuss किया था prime number either from checking the given number is prime or not or for a given range from A to B or 1 to N like that. But in that case we want to discussing display all prime number from display N prime number from N onwards. What do you mean by N onwards? For example, entered value of n is 5, then in this case mein prime number searching kaha se karenge? From n onward, means 5 onwards. Means prime number bhi kis place se start karenge? From 5, means 5 ke kis baat kar rahe hain? 5 itself kaisa hai prime number, therefore it will count as 1. Next time check karenge 6, 6 is not a prime number, therefore remove it. Next one 7, 7 is a prime number, 7 count go as a second prime number. Next one 8 9 10 11 11 is again prime number, means total prime number kitne count ho chuke hain? 3. Counting kahan se start hua? From 5 onwards. Next one 11 ka next prime number kya? 13 count ho gaya fourth prime number. Then 15 is not a, 16 is not a, 17, 17 is a prime number. Means इस केस में प्राइम नंबर सर्चिंग कहां से स्टार्ट किया? अगर n का वैल्यू 5 एंटर किया, देन फर्स्ट प्राइम नंबर किस प्लेस से काउंट करना स्टार्ट किया? फ्रॉम 5 ऑनवर्ड्स. नेक्स्ट थिंग्स, कब तक काउंट करना? अप टू n. n मींस टोटल प्राइम नंबर्स कितने डिस्प्ले हो चुके हैं? 5 प्राइम नंबर्स. फिनिश इट. सपोज दैट इफ वैल्यू ऑफ n इज 6, अगर n का वैल्यू 6 है, देन प्राइम नंबर किस प्लेस से सर्च करना स्टार्ट होंगे? फ्रॉम 6 ऑनवर्ड. बट 6 इटसेल्फ इज नॉट अ प्राइम नंबर, 6 के बाद जस्ट नेक्स्ट कमिंग प्राइम नंबर कौन सा? 7. इसलिए सर्चिंग इज फर्स्ट प्राइम नंबर क्या? 7, 1. देन 7 का नेक्स्ट प्राइम नंबर क्या? 11. काउंट करेंगे जस्ट सेकंड प्राइम नंबर. 11 के बाद 13, थर्ड प्राइम नंबर. 13 के बाद क्या? 17, फोर्थ प्राइम नंबर. 19, फिफ्थ प्राइम नंबर्स. 7, 11, 13, 17, 19 और 23. This is the sixth prime number. क्या हम total prime number कितने display कराना? 6. From 6 onward means जितने भी prime number हैं सारे के सारे prime number कैसे होना चाहिए? Should be greater than or equals to n. इसे n का जो भी value enter किया n से या तो n के बराबर होना चाहिए, n के equivalent. Means plus total prime numbers कितने count करना है? There are n prime numbers. Then इस केस में भी almost logic कैसे हैं? Same as previous इस केस में. Every time means prime number कोई भी number prime number है कि नहीं? ये find out किसके बेस पर हुआ? If condition. Previous केस में supply क्या किया था? Inside if f. F के केस में value या तो 1 था या 0. अगर f का value 1 found हो रहा था, number considered हो रहा था या prime number, immediately display क्या कराया था? Such number. डिस्प्ले कराने के बाद इस केस में सिंपली एक एक्स्ट्रा वैल्यू यूज करेंगे, समथिंग काउंट. काउंट का इनिशियल वैल्यू क्या यूज करेंगे? जैसे 0 प्लस. जब भी एक कंडीशन एग्जीक्यूट हो, मींस प्राइम नंबर डिस्प्ले हुआ, इसके साथ-साथ काउंटर में इंक्रीमेंट कराएं, जिससे काउंटर कितनी बार इंक्रीज हो? जितनी बार ये नंबर डिस्प्ले हुआ. अगर नंबर 6 टाइम डिस्प्ले हुआ, देन C++ का वैल्यू भी क्या हो जाएगा? समथिंग 6. जैसे इसका वैल्यू C++ का वैल्यू n के इक्विवेलेंट होता है, देन इमीडिएटली एग्जीक्यूशन टर्मिनेट करेंगे. इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए रिक्वायर्ड वेरिएबल्स क्या? हम सबसे पहले प्रोवाइड क्या करेंगे? ऑल रिक्वायर्ड वेरिएबल्स. मींस लॉजिक्स कैसे हैं? ऑलमोस्ट सेम एज प्रीवियस, अ लिटिल चेंजेस आर रिक्वायर्ड. फर्स्ट वन, प्रोवाइडिंग वेरिएबल डिक्लेरेशंस. इस केस में कोई रेंज अवेलेबल नहीं, इसलिए सिंपली वेरिएबल्स यूज करेंगे लूप्स को मैनेज करने के लिए, आई जे एंड एन. नेक्स्ट वन flag variable f plus every time count क्या करना है? prime numbers. prime numbers को count करने के लिए use करेंगे variable है c with the initial value at 0. next one, after that entering or reading value of n ports enter n. Enter n. In that case, if you want to test it, then providing variable declaration for I, variable declaration for j, and variable declaration for n and f
and C. These are required variables. Plus output display कराने के लिए use क्या करेंगे? Output device monitor window. Like that. Next, now after that we are providing reading input data using scanf functions. Percent D input के केस में read क्या कराना? Value of n. Suppose that इस small text provide करने के लिए मैंने enter किया value of n is 3. Value of n is 3. तो इस केस में expected output क्या हुआ? Prime number किस place से search करना start करेंगे? From 3 onwards. 3 के केस में 3 itself क्या है? Prime number इसलिए 3 को भी include करें. 3 के बाद next coming prime number कौन सा है? 7. 7 के बाद sorry. 3 के बाद next coming prime number consider होगा as a 5. And after that 7. इस total counts कितने हो चुके? 1. First time count का value क्या होगा? 1. Next time 2. Next time 3. जैसे counter का value, C का value n से मैच होता है, then immediately आगे प्रोसेस करना स्टॉप करेंगे. This is the process. Next one. In that case, इस केस में लूप कहाँ से कहाँ तक मैनेज करना है? Means total two loops मैनेज करना है. एक लूप के थ्रू मैनेज क्या करना है? Counter value. दूसरे लूप के केस में मैनेज क्या करना है? Every time टेस्ट करना है करेंट नंबर इज अ प्राइम और नॉट. तो प्राइम के रिस्पेक्ट में एवरी टाइम 4. आई कहाँ से स्टार्ट करना है? फ्रॉम 1 और 0 एनीथिंग्स. वन मोर थिंग्स, इस केस में आई के थ्रू एवरी टाइम नंबर जनरेट कराना नॉट अ लूप. मींस हियर में लूप किसके लिए मैनेज करेंगे? सी के लिए. मींस कब तक चलाना? जब तक सी का वैल्यू एन से छोटा है. देन एवरी टाइम इंक्रीमेंट दोनों ही वेरिएबल्स में हुआ आई प्लस प्लस डायरेक्टली. लेकिन एन सी के केस में अगर इंक्रीमेंट की बात करें तो सी का इंक्रीमेंट कहां प्रोवाइड करें? इनसाइड इफ कंडीशंस. क्योंकि सी एवरी टाइम कंडीशन के बेस पर काउंट होंगे. बिकॉज सी के आई के थ्रू सारे के सारे नंबर मैनेज होंगे सिक्वेंसली. आई के वैल्यू 1 है. फर्स्ट टाइम 1 2 3. वन मोर थिंग्स, इस केस में सर्चिंग ना सॉरी एवरी टाइम फर्स्ट नंबर किस प्लेस से सर्च करना है? काउंट नंबर 1 से और n से. n से तो इसलिए आई का इनिशियलाइजेशन भी किससे कराएंगे? वेरिएबल n. करेंटली n का वैल्यू का 3 एंटर किया तो i का वैल्यू भी कैसा हो जाएगा? आल्सो 3. नेक्स्ट वन c ऑलरेडी क्या है? 0. नेक्स्ट वन इनर लूप. इनर लूप के केस में मैनेज करेंगे 4. j इक्वल्स टू 2. j लेस देन इक्वल्स टू n y 2. वन मोर थिंग्स, j के साथ साथ इनिशियलाइजेशन, j में भी इनिशियलाइजेशन होगा प्लस j के साथ साथ इनिशियलाइजेशन किस में कराना है? वेरिएबल f में. लेकिन f एवरी टाइम 1 से इनिशियलाइज हुआ. कंडीशन क्या रहेगा? जब तक j का वैल्यू i y 2 से छोटा या इक्वल है देन एवरी टाइम j प्लस प्लस. नेक्स्ट वन इनसाइड दैट अगेन इफ कंडीशन. इफ कंडीशन के केस में टेस्ट करेंगे इफ i मॉड्यूलो y j इक्वल इक्वल 0. इफ i मॉड्यूलो y j इक्वल इक्वल 0 देन इमीडिएटली परफॉर्म क्या कराएंगे? फ्लैग इक्वल्स टू 0 एंड ब्रेक दिस लूप. मीन्स लूप को टर्मिनेट करने के लिए एवरी टाइम यूज क्या करेंगे? ब्रेक स्टेटमेंट. इससे टर्मिनेशन किसका हुआ? इनर लूप नॉट अ आउटर. देन आउटर लूप मीन्स इन आउटसाइड इनर लूप. इनर लूप के बाद जस्ट प्रोवाइड क्या करेंगे? इफ कंडीशन. इफ कंडीशन सिंपली प्रोवाइड करें एफ. मीन्स एफ का वैल्यू या तो इनिशियल वैल्यू 1 फाउंड होगा या फिर 0. अगर एक कंडीशन ट्रू हुआ देन 0, 0 देन फॉल्स मीन्स इसका मतलब नंबर कैसा है? नंबर इज नॉट अ प्राइम. अदरवाइज अगर एफ का वैल्यू नॉन जीरो मीन्स 1 देन डिस्प्ले क्या कराएंगे? वैल्यू ऑफ गिवन प्राइम नंबर. और प्राइम नंबर करंटली इटरेट किसके लिए हुआ? आई के लिए. इसलिए एवरी टाइम डिस्प्ले क्या कराएंगे? वैल्यू ऑफ आई. नेक्स्ट वन इसके जस्ट बाद एवरी टाइम परफॉर्म क्या कराना है? काउंटर में इंक्रीमेंट. जितनी बार नंबर डिस्प्ले होगा उतनी बार ही काउंटर में इंक्रीमेंट कराना होगा. इसलिए यूज कर रहे हैं सी प्लस प्लस. देन क्लोज दिस लूप. चेक कर दे पर्टिकुलर लॉजिक किस टाइप से वर्क कर रहा है. फर्स्ट वन ऑलरेडी मैं इस प्लेस तक इटरेट कर चुका हूँ. पहले आप इस सोर्स कोड को राइट डाउन कर लेना, उसके बाद मैं प्रोसेस करना स्टार्ट कर रहा हूँ. दिस इज कंप्लीट प्रोग्राम. नेक्स्ट वन फर्स्ट वन मेन फंक्शन से एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा. सेकंड केस में परफॉर्म क्या रहा? वेरिएबल डिक्लेरेशंस. टोटल 5 वेरिएबल्स यूज किए, इसलिए डिक्लेरेशंस भी कितने रिक्वायर्ड हो रहे हैं? 5 वेरिएबल्स. नेक्स्ट वन एंटर नंबर. डिस्प्ले क्या हो जाएगा? जस्ट एंटर नंबर दैट मैसेज. देन सपोज दैट वी आर एंटरिंग वैल्यू एज 3. 3 आसान किस होगा? वेरिएबल n के फॉर्म में, इन द फॉर्म ऑफ n. नेक्स्ट थिंग्स फर्स्ट वन n का वैल्यू क्या? करंटली 3.
नेक्स्ट वन इनिशियलाइजेशन फिफ्थ केस में परफॉर्म क्या हुआ, आई इक्वल्स टू एन, आई का वैल्यू क्या था, एन का वैल्यू थ्री, इसलिए आई में भी कैसा हो जाएगा ऑल्सो थ्री। देन कंडीशन टेस्टिंग सिक्स, सिक्स केस में सबसे पहले आउटर लूप का कंडीशन टेस्ट करेंगे, और आउटर लूप के लिए कंडीशन क्या मैं स्पेस पर मेंशन कर रहा हूँ, जस्ट आई लेस देन सॉरी सी लेस देन एन, दिस इज द आउटर लूप कंडीशन। करेंटली सी का वैल्यू जीरो और एन का वैल्यू थ्री है, कंडीशन इज ट्रू फर्स्ट टाइम, कंडीशन ट्रू देन कंट्रोल का इन साइड बॉडी ऑफ इनर लूप, इनर लूप के केस में टेस्ट क्या करेंगे एन, एन के केसेस में क्या करेंटली इनर लूप के केस में परफॉर्म किया सिक्स देन सेवन, इनिशियलाइजेशन इन जे, जे का इनिशियलाइजेशन किस हो रहा टू से। नेक्स्ट वन एट, इनिशियलाइजेशन इसके साथ किस हो रहा एफ में, एफ का इनिशियलाइजेशन किस हो रहा वन से। देन टेस्ट कंडीशन टेस्टिंग फॉर इनर लूप, इनर लूप के केस में कंडीशन क्या प्रोवाइड हो रहा है इस प्लेस पर, जे लेस देन इक्वल्स टू आई वाई टू, करेंटली आई का वैल्यू क्या है, आई वैल्यू इज थ्री, आई को टू से डिवाइड करेंगे मीन्स थ्री डिवाइड बाई टू, कंडीशन इज मीन्स इंटीरियर डिवीजन में क्या आएगा वन। जे का वैल्यू क्या करेंटली टू, टू लेस देन इक्वल्स टू वन, कंडीशन इज फॉल्स, कंडीशन फॉल्स है। देन कंट्रोल कर जाएगा इन साइड सॉरी फर्स्ट केस में लूप का कंडीशन फॉल्स है, देन विदाउट इटरेटिंग बॉडी एग्जीक्यूशन डायरेक्टली कंट्रोल सेंड हुआ आउटसाइड बॉडी मीन्स टेंथ केस, टेंथ केस में डायरेक्टली इफ में एफ के प्लेस पर सप्लाई हुआ वैल्यू ऑफ एफ विच इज वन, कंडीशन टू देन डिस्प्ले वैल्यू ऑफ आई, करेंटली आई में क्या स्टोर्ड है थ्री, इसलिए आउटपुट में क्या डिस्प्ले हुआ फर्स्ट टाइम वैल्यू ऑफ आई एज थ्री। देन सी प्लस प्लस, सी का वैल्यू इंक्रीज होगा तो सी की वैल्यू क्या आ जाएगी इस केस में वन, दिस इज द फर्स्ट इटरेशन, ये सिंपली टेन देन सिक्वेंस एच इलेवन देन ट्वेल्व सिंपली आउटसाइड, देन ट्वेल्व के बाद देन थर्टीन, थर्टीन मीन्स आउटसाइड कंट्रोल कांस्टेंट होगा आई प्लस प्लस, देन आई प्लस प्लस के अकॉर्डिंग परफॉर्म क्या होगा, आई में इंक्रीमेंट कराएंगे तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी करंटली फोर, देन अगेन कंडीशन टेस्टिंग आई वैल्यू इज वन लेस देन थ्री, अगेन कंडीशन इज ट्रू मीन्स इस प्लेस पर रिप्लेस किया गया वैल्यू ऑफ सी, और सी का वैल्यू क्या करेंटली वन, वन लेस देन थ्री, कंडीशन इज ट्रू, सिक्वेंस एज फोर्टीन। देन फिफ्टीन कंट्रोल जाए इन साइड बॉडी ऑफ लूप फिफ्टीन, देन अगेन कंडीशन मीन्स एफ में फिर से क्या आसान हो जाएगा अगेन वन, प्रीवियसली भी वन था, देन अगेन कंडीशन टेस्टिंग जे के प्लेस पर क्या राइट डाउन करें जे का वैल्यू, जे का इनिशियलाइजेशन अगेन किससे हो रहा है, जे इज अगेन इनिशियलाइज्ड बाय टू, देयरफॉर टू लेस देन एन बाई टू, आई का वैल्यू फोर है, फोर डिवाइडेड बाई टू इज टू, लेस देन इक्वल्स टू टू, कंडीशन इज ट्रू, कंडीशन ट्रू है, प्रीवियस केस में कंडीशन फॉल्स था फर्स्ट टाइम, लेकिन इस केस में कंडीशन ट्रू है टू, देन कंट्रोल बॉडी पार्ट में सेंड होगा आई मॉड्यूलो जे, आई इज फोर जे इज टू, रिमाइंडर क्या आएगा इस केस में जीरो, रिमाइंडर इज जीरो। करंटली किस इटरेशन के लिए चेक कर रहे हैं, आई का वैल्यू फोर है इसलिए फोर के लिए चेक हो रहा है, फोर को टू से डिवाइड करने में रिमाइंडर जीरो आएगा, जीरो इक्वल इक्वल जीरो ट्रू, ट्रू है, देन कंडीशन ट्रू होने पर कंट्रोल कहाँ सेंड करेंगे इन साइड से, सारे इटरेशन में रिमूव कर रहा हूँ, कंडीशन ट्रू होने पर कंट्रोल कहाँ सेंड होगा इन साइड बॉडी, बॉडी के अकॉर्डिंग एफ में क्या आसान हो जाएगा जीरो, मीन्स करंटली चेक किस के लिए कर रहे थे फोर के लिए, फोर प्राइम नंबर नहीं क्या हुए टू से डिवाइड हो रहा है, इसलिए कंडीशन ट्रू हुआ, ट्रू होने पर एफ में कैसा हो रहा है जीरो, देन ब्रेक, ब्रेक से कंट्रोल सेंड होगा आउटसाइड बॉडी ऑफ करंट लूप, करंट मीन्स इनर लूप, इनर लूप के जस्ट बाद नेक्स्ट कमिंग स्टेटमेंट क्या है, इफ, इफ में एफ के प्लेस पर क्या सप्लाई करें वैल्यू ऑफ एफ, एफ का वैल्यू करंटली क्या फंड हो रहा है जीरो मीन्स फॉल्स, फॉल्स है, कंट्रोल करें आउटसाइड लूप विदाउट डिस्प्लेइंग विदाउट इंक्रीमेंटिंग इन काउंटर, मीन्स काउंटर में कोई इंक्रीमेंट नहीं हुआ, कोई भी आउटपुट डिस्प्ले नहीं हुआ है, सिंपली स्पेस पर क्या राइट डाउन किया था एफ। नेक्स्ट टाइम अगेन कंट्रोल कांस्टेंट होगा आउटसाइड आई प्लस प्लस, आई वैल्यू बिकम्स फाइव, फाइव के लिए चेक करेंगे नेक्स्ट टाइम, फाइव के लिए जब चेक हुआ तो फाइव के लिए भी चेक करें, इसमें डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूँ, करंटली अब आई वैल्यू क्या है फाइव, फाइव ऑलरेडी सर, फाइव कैसा है प्राइम नंबर, मीन्स फाइव फर्स्ट टाइम किससे डिवाइड होगा, फाइव एवरी टाइम डिवाइड किससे होगा जे वैल्यू से, और जे के वैल्यूज क्या होंगे मीन्स फर्स्ट टाइम टू, नेक्स्ट टाइम जे वैल्यू थ्री आएगा, लेकिन थ्री के केस में कंडीशन ही फॉल्स हो जाएगा, हम फाइव को टू से डिवाइड करने पर क्या रहेगा अगेन टू, इंटीजर डिवीजन, ये नेक्स्ट टाइम फाइव भी प्राइम नंबर है इसलिए फाइव भी डिस्प्ले होगा इस केस में, और अगर फाइव प्रिंट होगा देन परफॉर्म क्या होगा सी प्लस प्लस,
इस केस में सी का वैल्यू क्या हो जाएगा, 2 होना भी चाहिए क्योंकि टोटल 2 प्राइम नंबर डिस्प्ले हो चुके हैं, इसलिए सी का वैल्यू क्या हो चुका है, 2। नेक्स्ट वन, अगेन नेक्स्ट टाइम i++ हुआ तो i के केस में वैल्यू क्या हो जाएगा, 6। अब नेक्स्ट टाइम टेस्ट किस लिए हो, 6 के लिए, 6 के केस में आप श्योर हो 6 इज नॉट अ प्राइम नंबर, इसलिए f का वैल्यू क्या रहेगा, 0 हो जाएगा नेक्स्ट टाइम। इसके बाद i वैल्यू क्या होगा, 7, 7 आप ऑलरेडी श्योर हो 7 प्राइम नंबर है, 7 प्राइम है तो इस केस में 7 कभी डिवाइड ही नहीं होगी, इसलिए कंडीशन भी ट्रू होने चांसेस नहीं, इसलिए f का इनिशियल वैल्यू क्या फाउंड होगा एवरी टाइम, 1। कंडीशन इफ कंडीशन ट्रू होने पर डिस्प्ले क्या हो जाएगा, वैल्यू ऑफ i विच इज 7। देन काउंटर में इंक्रीमेंट होगा इसलिए काउंटर की वैल्यू क्या हो जाएगी, 3। नेक्स्ट टाइम कंट्रोल आउटसाइड आउटर लूप सेंड होगा, c का वैल्यू 3 हो चुका है और n का वैल्यू भी क्या, 3। कंडीशन बिकम फॉल्स, फॉल्स देन बाहर आ जाए, मीन्स n का वैल्यू 3 प्रेस करने पर डिस्प्ले क्या हुआ, 3, 5, 7, मीन्स 3 प्राइम नंबर फ्रॉम 3 ऑनवर्ड्स।